وبعد فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه الكريم وفرقانه الحميد وقوله الحق بسم الله الرحمن الرحيم إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من ألف شهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر صلوات قرآن مجید کے سورہ قدر کا شرف ملا جو تیسرے پارے میں ہے. تو سورہ ہم منہ زبانی جانتے ہیں, ہر روز پڑھتے ہیں, اس کے تھوڑے فضائل بیان کریں گے اور پھر مجلس کی طرف جائیں گے. سورہ قدر کی بہت فضیلت ہے جو ائمہ ہمیں بتاتے ہیں. اس میں سے ایک فضیلت ہے کہ جب ہم واجب نماز میں سورہ قدر پڑھتے ہیں تو ایک ندا آتی ہے آسمان سے جو ہمیں سنائی نہیں دیتی, اور وہ ندا ہے کہ اے یہ سورہ پڑھنے والے, تمہارے پورے گناہ بخش دیے گئے ہیں, اب نئی زندگی شروع کرو. تو یہ ایک فضیلت ہے سورہ قدر کی جو ہم واجب نماز میں پڑھتے ہیں. اس کے علاوہ ہمیں ملتا ہے کہ یہ سورہ جو قرض میں ڈوبا ہوا ہو تو امام باقر علیہ السلام نسخہ دیتے ہیں کہ دو چیز کثرت سے کرو, ایک استغفار, دوسرا سورہ قدر کی تلاوت. کثرت سے کرنے سے جتنا قرض ہوگا آپ کا ادا ہو جائے گا. صلوات اس کے علاوہ امام صادق علیہ السلام فرماتے ہیں کہ یہ سورہ پڑھنے کے بعد اگر پانی میں دم کرتے ہیں اور وہ پانی پیتے ہیں تو اس سے آپ کی آنکھ کی روشنی بڑھ جاتی ہے, پاور آ جاتا ہے, جس کو نمبر ہے ان کے لیے, تو آپ کی آنکھوں کی روشنی بڑھ جاتی ہے. سورہ قدر تلاوت کرنے کے بعد پانی میں دم کر کے وہ پانی کو پینے سے. اس کے علاوہ علماء کہتے ہیں کہ یہ جو سورہ ہے سورہ قدر, وسعت رزق کے لیے, رزق کو بڑھانے کے لیے یہ خاص سورہ علماء بتاتے ہیں کہ جو شخص کہتے ہیں کہ جو شخص صبح کے وقت یہ سورہ سورہ قدر 10 بار پڑھتا ہے اور مسلسل ہر روز پڑھتا ہے تو وہ اللہ کی قدرت کا مشاہدہ کرے گا, وہ دیکھے گا کہ کہاں سے غیب سے اس کو رزق عطا ہوتا ہے. تو یہ ایک سورہ ہے جس کی بہت ہم کو دیا گیا ہے کہ یہ سورہ آپ اس کی تلاوت کریں. صلوات. آج ہم کچھ علماؤں کی بات کریں گے. ایک بڑے عالم جو گزرے ہیں شیخ مرتضی انصاری, نام سنا ہوگا شیخ مرتضی انصاری, ان کے جو زمانہ تھا اس زمانے کے مرجع تقلید تھے, جیسے آج ہمارے پاس آیت اللہ سیستانی ہے, اس زمانے میں شیخ مرتضی انصاری ہے. اور یہ شیخ مرتضی انصاری کون ہے, اگر آپ تاریخ دیکھنے جائیں, ہم ہر روز پڑھتے ہیں, ہر روز یا ہر ہفتے یا سال میں ایک بار شاید پڑھے, کیا پڑھتے ہیں, جابر ابن عبداللہ انصاری, تو ان کی اولاد میں سے ہے یہ شیخ مرتضی انصاری. تو شیخ مرتضی انصاری کی والدہ جو تھے, جو ان کی ماں جو تھے, جب شیخ مرتضی انصاری ابھی جنم نہیں لیے تھے تو خواب دیکھے, خواب میں دیکھتے ہیں کہ امام جعفر صادق علیہ السلام آتے ہیں اور ان کو ایک قرآن دیتے ہیں, اور قرآن کے اوپر ایک خوبصورت کپڑا ہے جو شیخ مرتضی انصاری
की वालिदा को तोहफे में देते हैं खाब में। तो उलमा ने उस वक्त वो किया, इंटरप्रेट किया, इसकी ताबीर ये है कि इनके पास एक बहुत बुलंद दर्जे वाला फर्जंद पैदा होगा। और वही हुआ कि शेख मुर्तजा अंसारी पैदा हुए। शेख मुर्तजा अंसारी पैदा हुए, मगर उनकी जो वालिदा थे वो भी एक बहुत पाक किस्म के औरत थे। हर वक्त वुजू में रहते थे और कभी शेख मुर्तजा अंसारी को बगैर वुजू के गिज़ा नहीं देते थे, दूध नहीं पिलाते थे। तो इसकी वजह से शेख मुर्तजा अंसारी बनते हैं। यानी बहुत सारी चीजें हैं जो हम हमारे बच्चों के लिए कर सकते हैं, शुरुआत हमसे करना पड़ता है। जो बहुत सारी चीजें, जिस चीज हम जो रियाजतें करते हैं, जो इबादतें करते हैं, उसके असरात होते हैं बच्चों पे। तो शेख मुर्तजा अंसारी जो है उनकी खूबी है कि वो बुलूग से लेके मरने तक उनकी एक आदत थी कि वो नमाज़े जाफ़र तैयार पढ़ते थे। नमाज़े जाफ़र तैयार लंबी है, मगर जब से वो बालिग हुए तब से लेके मरने तक वो एक तो है कि नमाज़े जाफ़र तैयार पढ़ते थे। उसके अलावा दूसरी चीज है जो उलमा करते हैं, जैसे नवाफिल पढ़ना, जो वाजिब नमाज की नाफिला होती है वो पढ़ना, बहुत सारी दुआएं पढ़ना, ताकीमात पढ़ना, हर रोज एक पारा कुरान का पढ़ते थे, ज़ियारत जामिया पढ़ना, ज़ियारत आशूरा पढ़ना। तो ये उनका उनकी जिंदगी। और कहते हैं कि शेख मुर्तजा अंसारी जो है, कहते जिसको मुज्तहिद बनना हो या आलिम भी बनना हो, इनकी जो किताबें हैं उनकी किताबें पढ़ने के बगैर वो नहीं बन सकते, इतनी उनके इल्म अता किए हैं हमारे हमारी कौम को। तो ये शेख मुर्तजा अंसारी, एक चीज जो उसने शुरू किया जो आज तक चल रहा है, जो लोग चेहरों में गए हैं, अरबईन में गए हैं करबला, तो मशी जो होता है, जो नजफ से करबला जो चलने का है मशी, ये शुरू कराया शेख मुर्तजा अंसारी ने। उसके बाद थोड़े वक्त के लिए फिर बंद हो गया, फिर वापिस उलमा शुरू कराए। तो ये शुरू कराए, और जब शुरू कराए तो क्या कहे कि हम कैसे आराम से जा सकते हैं करबला, जब बीबी ज़ैनब अरबईन में गए तो पैदल चल के गए थे करबला। तो ये शेख मुर्तजा अंसारी की जिंदगी है, इससे हमको बहुत कुछ मिलता है। फिर दूसरा हम देखते हैं आयतुल्लाह खुमैनी, इमाम खुमैनी जो अभी गुजरे हैं। तो इमाम खुमैनी जब यंग थे, छोटे थे, 30 साल के थे, तब उनकी उम्र 30 साल की थी, तो मशहद गए, एक बड़े बुजुर्ग आलिम को मिले जो उनके उस्ताद थे, जिनका नाम था शेख हसन अली इस्फहानी। तो उनसे मुलाकात हुई और उनको कहते हैं कि इमाम खुमैनी कहते हैं कि बात के दरमियान कि मुझे इल्मे कीमिया अता करे। इल्मे कीमिया क्या होता है? अल्केमी। इल्मे कीमिया अल्केमी जो है उससे क्या होता है कि इंसान के पास वो ताकत आ जाती है कि खाक को सोने में बदल सकता है और बहुत कुछ चीजें ऐसी कर सकता है उस इल्म कीमिया की वजह से। तो शेख इस्फहानी ने कहा कि हाँ ठीक है, मैं तुम्हें ये इल्म अता करूंगा, तैयार हो गए अता करने इमाम खुमैनी को, मगर एक शर्त है। बोले क्या शर्त है? कि शर्त ये है कि ये इल्म तुम किसी को नहीं बताओगे इसके बारे में। तो इमाम खुमैनी 30 साल के थे, तो मेरे जैसा शायद कोई होता तो बोलता ठीक है मैं नहीं बताऊंगा, मुझे ये इल्म दे दीजिए। मगर इमाम खुमैनी ने कहा कि नहीं, ये वादा मैं नहीं कर सकता, कल का मुझे पता नहीं मेरा ईमान की क्या कैफियत होगी, क्या मुझे जरूरत पड़े क्या ना हो,
इसलिए ये चीज का वादा मैं नहीं कर सकता कि मैं ये इल्म किसी को नहीं बताऊंगा आगे जाके। तो जब शेख इस्फहानी ने इनकी सदाकत देखी, इनकी सच्चाई देखी, 30 साल के थे इमाम खुमैनी, तो बहुत खुश हुए और इमाम खुमैनी को बोले कि मैं अब तुम्हें वो अता करूंगा जो इल्म कीमिया से भी बेहतर है, जिससे तुम दुनिया और आखिरत की बादशाही तुम्हारे कदमों पे होगी, दुनिया और आखिरत की बादशाही तुम्हारे कदमों पे होगी। तो वो बोले तो क्या, तो फिर शेख इस्फहानी उसको अता करते हैं कि 5 चीजें हैं जो तुम्हें करना है तुम्हारी वाजिब नमाज के बाद। क्या? एक तस्बीह बीबी फातिमा ज़हरा सलातुल्लाह अलैहा। कभी हम ये तस्बीह को बहुत हल्का लेते हैं कि 5 पढ़ ले और हर रोज का है, मगर इसकी कीमत अगर हमें पता चले तो इसकी बहुत ज्यादा कीमत है। तो एक उनको बोले कि तस्बीह बीबी फातिमा ज़हरा पढ़ो, दूसरा आयतुल कुर्सी पढ़ो हर नमाज के बाद, कि ये ऐसी चीज है आयतुल कुर्सी, ये कोई नहीं पढ़ सकता हर नमाज के बाद मगर वो जो सिद्दीक हो, जो सिद्दीक होगा वो पढ़ सकेगा हर नमाज के बाद आयतुल कुर्सी। तो ये 2 चीज हो गई, एक तस्बीह, दूसरी आयतुल कुर्सी, तीसरा सूरह तौहीद सूरह इखलास कुल हुवल्लाहु अहद 3 मरतबा पढ़ो, सलवात 3 मरतबा पढ़ो, ये 4। और 5वीं चीज के सूरह तलाक की आयत है दरमियान से वमय्यत्तकिल्लाह की आयत, 2 आयतें हैं, वो 3 मरतबा पढ़ने का। तो कहते ये 5 चीजें करने से, ये तस्बीह, आयतुल कुर्सी, सूरह तौहीद 3 बार, सलवात 3 बार और ये आयतें 3 बार पढ़ने से तुम्हारी दुनिया और आखिरत में बादशाही तुम्हारे कदमों पे होगी। और हम देखने जाए इमाम खुमैनी, यकीनन दुनिया की बादशाही उनके कदमों पे थी, आखिरत की बादशाही उनके कदमों पे है, यानी बादशाही उनके कदमों पे थी और गैर दुनिया से। सलावत। अभी हम आते हैं दूसरे एक मरहले पे। एक तालिबे इल्म था नजफ में, जिसने इल्म हासिल किया मगर अब वो सोच रहा था मैं किसी की तकलीफ करना है मुझे, मगर किसकी तकलीफ करूं, ठीक है आयतुल्लाह बहुत सारे होते हैं। तो उसने कहा मुझे जो इमाम जमाना कहेंगे उनकी तकलीफ करूंगा, वरना मुझे तकलीफ नहीं करनी। आजकल ये तकलीफ का मसला है हमारे। तो उन्होंने क्या किया, उन्होंने देख किया कि मैं 40 हफ्ते या 40 दिन मस्जिद सहला में अमल करूंगा इमाम जमाना की जियारत हो। उसने अमल किया, जब आखिरी दिनों पे पहुंचे 38 या 39 डे या वीक मुझे एग्जैक्ट में दूंगा आपको, तो तब वो बैठे थे अपनी इबादतें कर रहे थे, देखिए कि दीवार हटी मस्जिद सहरा में, एक जगह से दीवार हटी। तो जब वो देखे तो गए दीवार तरफ, गए और देखे दरवाजा, अंदर गए तो देखे कि कोई शख्स बैठा है कि आप कौन, कि मैं इमाम ज़माना अज़लल्लाहु ताला फ़रजहु शरीफ, उनके जो 4 नाइब थे उसमें से एक, मैं ये फुला नाइब हूँ। तो बोले कि मुझे इमाम को मिलना है, वो लग उस तालिब इल्म ने बोला मुझे इमाम से मिलना है। तो बोले कि आप मुझे बताओ, मैं आपको कहा कि नहीं मुझे इमाम से ही मिलना है। बोले ठीक है, ये फुला दरवाजा है उसके चले जाओ। तो दूसरे दरवाजे में गए तो देखिए और नाइब बैठे हैं, तो पूछे क्या है, वही सवाल कि
मान से कि मैं मुझे बताओ पूरे नहीं, तो करते करते तीसरे का एक चौथे करते करते आखिरी में एक दरवाजा आया, जब दरवाजा खोले तो देखे इमाम जमाना बैठे थे। तो वो तालिब इल्म गया इमाम जमाना के पास, सलाम किया, बोला कि मौला मैं आया हूँ, मुझे सवाल है कि मैं किसकी तकलीद करूँ। तो इमाम जमाना इशारा किया के पैरों की तरफ, इमाम जमाना के पैरों की तरफ कोई शख्स बैठे थे, जब देखे तो वो कोई नहीं थे मगर आयतुल्ला अली आका काजी थे। ये उस जमाने की बात थी जब आयतुल्ला अली आका काजी जिंदा थे। तो कि इनकी तकलीफ करो, बात हो गई और निकल गए। फिर तालिबे इल्म निकला, निकले बाहर, बाहर निकल गए और दीवार आ गई वापस, चलने लगे। फिर सोचे कि ये ख्वाब तो नहीं था, शायद ख्वाब होगा, किसे मैं मान लूं कि सही में इमाम बोले हैं मुझे। तो जाके मस्जिद में बैठ गए और सोचने लगे और अचानक से कोई शख्स आए और उनको ऐसे हाथ किए, तो देखे तो आयतुल्ला अली आका काजी थे और उनको बोलते हैं कि वो ख्वाब नहीं था, वो सही था, जो था तुम देखे वो सही था। तो तब जाके उसने आयतुल्ला अली आका काजी की तकलीफ की उसने। तो आयतुल्ला अली आका काजी कौन थे? ये शख्स अली आका काजी के शागिर्द जो थे, स्टूडेंट्स जो थे, उसमें बड़े बड़े नाम है, आयतुल्ला खुई का नाम है, आयतुल्ला बेहजत का नाम है, जो बड़े बड़े उलमा है उनका नाम है आयतुल्ला अली आका काजी। तो जब आयतुल्ला खुई छोटे थे, 20 साल के थे तब, 20 की उम्र होगी कहीं, तो गए आयतुल्ला अली आका काजी के घर। घर पे गए तो आयतुल्ला अली आका काजी उनको कहते हैं कि जाओ मेरे कमरे में और उधर मेरा इंतजार करो। तो आयतुल्ला खुई गए और इंतजार किया उधर। तो आयतुल्ला अली आका काजी जब गए कमरे में तो उनको कहते हैं देखो और सुनो, देखो और सुनो। तो क्या देखो और सुनो? कि एक होता है ख्वाब, जब हम सोते हैं तो ख्वाब देखते हैं, और एक होता है मुकाशिफा। मुकाशिफा क्या है? कि जैसे आशूर को इमाम हुसैन अस्हाब को दिखाए जन्नत का मुकाशिफा, कि देखो तुम्हारा मकाम इधर है जन्नत में, जैसे इमाम दिखाते हैं कि ये देखो वो देखो उंगलियों के बीच में से, ये मुकाशिफा। ये जब रूह इतनी ताकत आ जाती है कि मुकाशिफा कर सकता है, दिखा सकता है, तो उनको बोले कि देखो और सुनो। तो क्या दिखाया आयतुल्ला खुई को? आयतुल्ला खुई को उसकी जिंदगी दिखाए, जब से वो 20 साल के थे तब से लेके कि वो आगे बढ़ रही है उसकी जिंदगी, उनकी दाढ़ी सफेद हो गई है, लोगों की तकलीफ करने लग गए हैं, वो दर्स में पढ़ा रहे हैं, हत्ता कि वो प्रेस जहां उनकी रिसाला छपती थी वो देख रहे हैं, मेरी रिसाला छप रही है, करते करते ज़ईफ हो गए हैं। फिर देखते हैं एक वक्त आया कि हरम इमाम अली अलैहिस्सलाम से विदा आई कि आयतुल्ला खुई का इंतकाल हो गया है, और इंतकाल में देखते हैं कि बहुत कम लोग हैं उनके जनाजे में, कुछ रीजन था उसका। तो ये देख के सब चौंक गए, ये आयतुल्ला खुई देख के चौंक गए, उनको सवाल करना था कि मेरे जनाजे पे लोग क्यों कम है, वो पूछने से रह गए। वो देख रहे थे तो आयतुल्ला अली आका काजी कहते हैं अगर तुम्हें अब चौंकना हो तो मैं तुम्हें बरजख दिखाता हूँ, मैं तुम्हें हश्र दिखाता हूँ। तो ये आयतुल्ला अली आका काजी जो इमाम के पैर पे बैठे थे, वो आयतुल्ला अली आका काजी ताकत थी के मुकाशिफा करते थे, और जिनकी वजह से ऐसे बड़े बड़े उलमा निकले, आयतुल्ला खुई, आयतुल्ला बेहजत। तो ये बताने का मकसद क्या था
जब आयतुल्ला अली आका काजी का इंतकाल हो गया, चले गए आयतुल्ला बेहजत जो उनके शागिर्द स्टूडेंट थे उनके, तो एक दिन आयतुल्ला बेहजत ख्वाब में आयतुल्ला अली आका काजी को देखते हैं। तो उन्हें कुछ देखते हैं कि बड़े दर्जे पे है, आराम से जन्नत में है। तो उनको बोले कि आप तो सब कुछ मिल गया है, कोई उम्मीद नहीं रही होगी दुनिया में, आपको कोई उम्मीद रही है? तो आयतुल्ला अली आका काजी जवाब देते हैं कि हाँ, काश मैं वापस आ सकता दुनिया में, एक चीज की उम्मीद रह गई है। तो पूछे कि क्या? देखिए, जो शख्स सुबह के वक्त, दिन शुरू करने के वक्त ज्यारत आशूरा करता है, उनको जो दर्जा मिला है वो मेरे से भी बुलंद दर्जा मिला है। इधर तो ये अली आका काजी कहते हैं कि मेरे से बुलंद दर्जा उसको मिला है जो सुबह के वक्त ज्यारत आशूरा करता है। सलाम। कोरोना का वक्त था, कोविड का, तो अभी एक मौजूदा अभी हुआ है कि एक शख्स था जिसका नाम है अमीर हुसैन यूसुफी। आप यूट्यूब भी कर सकते हैं, मिलेगा आपको। अमीर हुसैन यूसुफी, उनको कोविड हो गया और कोमा में चले गए। कोमा में चले गए 2020 की बात है, अभी 2 साल पहले 2020 कोमा में चले गए। तो देखते हैं कि एक अजीब मंजर है, एक जवान है और बहुत सारे मरहूमों को ले जा रहे, हद तक मैं देख रहा हूँ कि मेरे परदादा भी उधर है और हमें कह रहे कि हमको हमारा पीछा करो। तो ये जो थे अमीर हुसैन यूसुफी, खोमेन एरिया के रहने वाले थे, खोमेनी जहाज है, खोमेन ईरान में जो जगह है। तो देखे कि हम ये शख्स हमको हमारी बस्ती में ले गया, उसके बाद वो कब्रस्तान जो हमारे बाप दादा दफन है उस कब्रस्तान में ले गए, और मैं देख रहा हूँ कि मुझे एक कब्र पे मैं बैठ गया हूँ और देख रहा हूँ कि सब जो मरहूम है सब अपनी कब्र के ऊपर बैठे हुए हैं। तो उसमें और जब मैं कब्रस्तान पहुंचा तो एक 3 या 4 साल की बच्ची मेरे बाजू आके खड़ी हो गई। इसको पूछते हैं कि ये कौन थी तीन, तो वो कहता है कि ये बीबी सकीना थी। कि तुम्हें कैसे पता बीबी? कि मुझे पता है ये बीबी सकीना थी। तो किस वजह से बीबी सकीना आए थे? कि हमारे इलाके में बच्चों की मजलिस होती थी, बीबी सकीना की बच्चों की मजलिस होती थी, और एक दिन मुझे लगा, तीसरी रात थी, तो मुझे लगा कि मैं भी जाऊं कुछ करूं इधर। तो मैं तो गया, सिर्फ तबर्रुक बांट रहा था बच्चों को बीबी सकीना के, और इसकी वजह से बीबी सकीना आके खड़े हो गए इधर। तो मैं देख रहा हूँ मेरे दादा को, मैंने कहा मेरे दादा को कि मैंने कहा था ना कि मैं इधर ही दफन होऊंगा। तो मेरे दादा ने जवाब दिया कि ठीक है, अगर तुम आ गए हो तो फिर आ जाओ अंदर। तो मैं कब्र साफ करने लगा मेरी। जब कब्र साफ किया तो देखा नीचे एक और आलम है, एक नई दुनिया है। तो मैंने इजाजत लिया बीबी सकीना का और नीचे उतरा, एक जगह आई, सुरंग थी, और हर जगह जहां जा रहा था बीबी सकीना मेरे साथ ही थे। हत्ता कि एक जगह पे पहुंचे जहां पत्थर था, तब बीबी ने कहा कि मैं इस तरफ जा रही हूँ, तुम अब इस तरफ जाओ। तो मैं गया उस तरफ, गया तो देखा बड़ा सा मैदान आ गया, और उधर लोग है जिसको मैं जानता नहीं हूं, मगर हम सब एक दूसरे को जानते हैं। ऐसा है कि किसी को मिला नहीं हूं मैं, मगर सब एक दूसरे को जानते हैं, ऐसा मंजर था। तो इधर हमने बहुत थक गया था, तो मैं बैठ गया नीचे और मैं आवाज दे रहा हूँ लोगों की, आओ मेरी मदद करो, मगर कोई आने के लिए तैयार नहीं है। मैं इतना थक गया था कि मैं मेरा सर जमीन पे रख दिया, इतना थक गया था।
अचानक से मैं देख रहा हूँ कि लोग किसी की ताजीम के लिए किसी को सलाम कर रहे, ताजीम कर रहे किसी का। तो जब मैं देखा तो वो जो शख्स आ रहे थे तो हर चीज उनकी ताजीम करने लगी, दीवार जो थी, जो जो था उधर, सब उनकी उसकी ताजीम करने लगे। और एक जन्नत की हवा आई और मेरे अंदर ताकत आ गई, मैं खड़ा हो गया और देख रहा हूँ ये शख्स जो मेरे करीब आ रहे थे वो और कोई नहीं था और इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम थे। और इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के साथ वही 3-4 साल की बच्ची थी मेरी सदीना के साथ। तो मुझे आ गया कि ये बीबी फातिमा ने, बीबी सकीना ने मेरी सिफारिश की है। तो इमाम हुसैन आए मेरी तरफ और मुझे पूछे कि तू इधर क्या कर रहा है। तो मैं बोला कि मुझे पता नहीं, मुझे इधर लाया गया और मगर अब मुझे कोई गम नहीं है, आप आ गए हैं, सब ठीक है, अब मुझे कहीं नहीं जाना, मुझे इधर ही रहना है। तो इमाम हुसैन कहते हैं कि मैंने तुम्हें भी बख्श दिया, तुम्हारी माँ को भी बख्श दिया, एक कागज लिए, कुछ लिखे उसमें और मुझे दिए। तो मैं अभी कागज को देखा और मुझे कहना है इमाम को कि मुझे कहीं नहीं जाना, मैं देखा मैं उधर पहुंच गया, वापिस जा रहा हूँ और ये वापिस जिंदा हो गया शख्स और उसी ने बयान किया है ये वाक्य सलावत। तो ये अहले बैत है, ये खुसूसन इमाम हुसैन है जो अदा करते हैं। जब इमाम सज्जाद अलैहिस्सलाम की हम बात कर रहे थे तो मदीना में वो बहुत रोते थे और दो चीज उनको बहुत रुलाती थी। एक जो बीबियां थी उनके उनका पर्दा की वजह से इमाम बहुत रोते थे। दूसरा किस चीज के लिए इमाम बहुत रोते थे, इमाम कहते हैं दूसरा जो मुझे रुलाता था वो मेरी छोटी बहन, 3 या 4 साल की जो बहन थी, उनके जो सवाल थे वो मुझे बहुत बुलाते थे। एक दिन हम करबला से कूफा और कूफा से शाम जा रहे थे तो मैं बैठ गया, एक जगह पे बैठ गया और मैंने मेरे पैर फैला दिए। तो ये 3-4 साल की बच्ची आई और बोले भैया आप क्यों पैर को फैलाए, आप कभी पैर को फैलाते नहीं है। तो मैंने कहा सकीना मेरे पैरों में कांटे चुभ गए हैं बहुत सारे, मगर मेरे हाथ में हथकड़ियां है, पैरों में बेरियां है, मेरे गले में खादा तोक है, मैं इस कांटों को हटा नहीं सकता इधर से। तो जब उनकी रस्सियां खुली तो वो आई और एक एक कांटों को मेरे पैरों से निकाला उसने, मैं मेरी बहन को भूल नहीं सकता। उसने मेरे सब कांटों को निकाला, मगर बात दुख की यह है कि उनके पैरों के भी कांटे थे, मगर किसी ने पूछा नहीं कि तुम्हारे पैरों के कांटे भी कोई निकाले। तो जब हमें जिंदान में ले गया तो जिंदान दो किस्म के जिंदान थे। एक जिंदान ऐसा अंधेरा था जहां कुछ दिखाई नहीं देता था, दूसरा ऐसा जिंदान था जिसका छत नहीं था, जब बारिश होती थी तो बीबियों पे गिरती थी, जब धूप गिरती थी तो बीबियों पे गिरती थी। तो हम एक ऐसे जिंदान में थे जहां छत नहीं थी। तो ऐसा एक सवाल था जो मुझे बहुत दुख देता था। सुबह सुबह बीबी सकीना आती थी, मुझे पूछती थी कि ये परिंदे सुबह सुबह किधर जा रहे हैं। तो मैं कहा कि खाना ढूंढने जा रहे हैं, पानी ढूंढने जा रहे हैं। जब शाम को वापिस परिंदे आते थे तो वापिस पूछते थे कि ये परिंदे किधर जा रहे हैं। तो बोले ये अपने घर पे जा रहे हैं, ये अपने आराम गाने जा रहे हैं। तो बोले हम कब जाएंगे, क्या कभी कभी घर जाएंगे या नहीं जाएंगे। तो उनकी कब्र उधर ही बनी हुई सकीना की। जब गुस्ल का वक्त आया तो बीबी ज़ैनब पूछते हैं कि ऐ सैयद सज्जाद
इसको गुस्ल कैसे दे, इसका कुर्ता इसकी चमड़ी के साथ चिपक गया है। उसे सज्जाद ने जवाब दिया कि ए फूफी अम्मा, ऐसे ही दफन कर दो, अभी आप कुर्ता निकालेंगे खून बहने लग जाएगा। ऐसे ही बीबी सकीना को दफन किए। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। सयअलमुन नज़ीना ज़लमुन मैय मुत्तलबि यक्लिबून। ए मेरा अल्लाह, हमारे गुनाहों को बख्श दे, हमारे माँ बाप के गुनाहों को बख्श दे, हमारे मरहूमीन के गुनाहों को बख्श दे। हमें तौफीक दे कि हम अहले बैत से करीब हो सके, उनकी ज़ियारत कर सके, उनकी मारिफत हासिल कर सके। या अल्लाह, जो हाजत मंद है इस इधर सबकी हाजतों को पूरा कर। के लिए गुजारिश हुई है कि एक सूरह हम्द और तीन मरतबा सूरह फातिहा। मरहूम गुलाम हुसैन भाई एंड मरहूम अमीना भाई फाजल करमाली एंड फैमिली, मरहूम मोहम्मद बिर जी असगर एंड बिर जी फैमिली, मरहूम महबूब फाजल, मरहूम रोशन भाई फाजल एंड फैमिली, फैमिली ऑफ कांजी, फैमिली ऑफ रिजवी, फैमिली ऑफ जाफर, और हम सब इधर है, हम सब के मरहूमीन के लिए एक मरतबा सूरह हम, तीन मरतबा सूरह कुल हुवल्लाहु अहद।